गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग्स पीआरएल ब्लॉग्स। आप लोग कैसे होंगे? अच्छे और स्वस्थ होंगे। हमारे गांव में ट्रैक्टर में हल जोत रहा है, तो मैं आज इसका वीडियो दिखाने वाला हूं। वीडियो पर बने रहें। ट्रैक्टर का वीडियो देखने में अच्छा लगा हो तो प्लीज़ एक बार लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब कर दो। जय हिंद, वंदे मातरम, इंकलाब जिंदाबाद, भारत माता की जय। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।